क्या आपको पता है, सड़क सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए सैमसंग ने एक ट्रक बनाया है जिसके पिछले हिस्से पर ट्रक के आगे की सड़क को देखा जा सकता। क्या आपको पता है, नाखून रगड़ने से खोपड़ी में रक्त संचरण होता है, बालों के रोम को मजबूत करता है जिससे बाल मजबूत होते हैं और नेचुरली बालों में ग्रोथ होती है। इससे बालों की वॉल्यूम बढ़ती है, साथ में इसे करने से आपके बाल जल्दी सफेद नहीं होते। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। ऐसे ही जानकारी वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना मत भूलिए।